दोस्तों OnePlus ने लॉन्च कर दिया है अपना लेटेस्ट टैबलेट OnePlus Pad Go 2। अगर आप ये टैबलेट परचेज करना हो तो ये वीडियो आपके लिए लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। टोटल 3 वेरिएंट्स में ये टैबलेट आएगा। जो पहला वेरिएंट है 8 प्लस 128GB जो कि आएगा 25,000 रुपीज। दूसरा वेरिएंट आएगा 8 प्लस 256GB जो कि आएगा 28,000 रुपीज। तीसरा वेरिएंट है वो एक सिम कार्ड सपोर्टेड वेरिएंट है जो कि आएगा 8 प्लस 256GB जो कि आएगा 31,000 रुपीज। ओवरऑल देखने में टैबलेट काफी प्रीमियम लगता है और ये टैबलेट डायमेंसिटी का 7300 अल्ट्रा प्रोसेसर आएगा जो कि एक ठीक ठाक सा प्रोसेसर है। आपको 9 लाख के आसपास अंततः स्कोर मिलने वाला है और इस टैबलेट में आपको 10,050 mAh की बैटरी मिलेगी और 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा। ओवरऑल ये टैबलेट काफी कमाल फीचर्स आता है। बट क्या आपको ये टैबलेट कंसिडर करना चाहिए, इसके बारे में मैंने डिटेल वीडियो मेरे चैनल पोस्ट किया, इस वीडियो के साथ लिंक भी कर दिया, अभी जाके उसको देखें। और ऐसे लेटेस्ट गैजेट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।